तो हेलो दोस्तों, अब नहीं चलेगा हेलमेट नहीं पहनने का बहाना। अगर आपने हेलमेट नहीं पहना तो नहीं चलेगा आपका ये इलेक्ट्रिक स्कूटर। दोस्तों चलेगा क्या, हिलेगा भी नहीं। कंपनी जल्द ही देगी ये ज़बरदस्त फीचर। दोस्तों दो पहिया वाहनों में भी यात्रियों की सुरक्षा को बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। हाल ही में ओला ने हेलमेट डिटेक्शन सिस्टम का खुलासा किया है जो वाहन चालक की सुरक्षा को बढ़ाएगा। दोस्तों ओला कर रही है हेलमेट डिटेक्शन सिस्टम पर काम। हेलमेट नहीं पहनने पर नहीं होगी स्कूटर स्टार्ट। राइडर के लिए हेलमेट पहनना हो जाएगा अनिवार्य। दोस्तों समय के साथ कंपनियां अपने नए वाहनों में कई नए फीचर जोड़ती रहती हैं। अगर इलेक्ट्रिक वाहनों की बात की जाए तो ये कई मामलों में पेट्रोल से चलने वाले वाहनों से आगे निकल चुके हैं। ओला के इलेक्ट्रिक स्कूटर में भी उनमें मिलने वाले आधुनिक फीचर की वजह से ही इतने पॉपुलर हो रहे हैं। आजकल ऐसे कई इलेक्ट्रिक स्कूटर आ गए हैं जिनमें कई ऐसे फीचर्स दिए जा रहे हैं जो पहले केवल कारों में मिलते थे। हाल ही में ओला इलेक्ट्रिक ने खुलासा किया है कि कंपनी अपने इलेक्ट्रिक स्कूटरों में जल्द ही एक ऐसा फीचर अपडेट देने वाली है जो कंपनी के इलेक्ट्रिक स्कूटर पर सवारी को सुरक्षित बना देगा। तो दोस्तों जानकारी के अनुसार ओला अपने स्कूटरों के लिए हेलमेट डिटेक्शन तकनीक पर काम कर रही है। यह इस तरह का पहला फीचर है जिसे किसी इलेक्ट्रिक स्कूटर में पहली बार दिया जाएगा। बताया जा रहा है कि कंपनी इस फीचर का अपडेट S1 स्कूटर रेंज में दे सकती है। तो दोस्तों कैसे काम करेगा ये सिस्टम, क्या रहेगा इसकी पूरी प्रक्रिया, दोस्तों सभी हम जानेंगे। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों कैसे काम करेगा ये सिस्टम, दोस्तों ये सिस्टम पता करेगा कि राइडर ने हेलमेट पहना है या नहीं। अगर राइडर बिना हेलमेट के स्कूटर को चलाने की कोशिश करेगा तो स्कूटर स्टार्ट ही नहीं होगा। हेलमेट की पहचान करने के लिए स्कूटर में कैमरे का इस्तेमाल किया जाएगा। कैमरे से लिए गए क्लिप को स्कूटर के व्हीकल कंट्रोल यूनिट में भेजा जाएगा जो ये पता करेगा कि राइडर ने हेलमेट पहना है या नहीं और ऐसे में स्कूटर को स्टार्ट करने का अप्रूवल देना चाहिए या नहीं। अगर राइडर स्कूटर को स्टार्ट करते समय हेलमेट नहीं पहनता है तो स्कूटर पार्क मोड पर ही रहेगा, लेकिन जैसे ही वह हेलमेट पहनेगा तो स्कूटर पार्क मोड से राइड मोड पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। बता दें कि TVS मोटर भी अपनी iQube इलेक्ट्रिक स्कूटरों के लिए हेलमेट रिमाइंडर तकनीक विकसित कर रही है। कंपनियों का दावा है कि इससे सड़क पर राइडर की सेफ्टी बढ़ेगी। दोस्तों कंपनी ने बेचे 35,000 से ज्यादा स्कूटर। दोस्तों ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर ने मई 2023 में 35,000 से ज्यादा इलेक्ट्रिक स्कूटर को बेचकर अपने सभी पुराने रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। बिक्री के इस आंकड़े के साथ कंपनी पिछले महीने भी देश की नंबर 1 इलेक्ट्रिक स्कूटर निर्माता कंपनी रही। ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर के बाद TVS मोटर 20,233 इलेक्ट्रिक स्कूटर को बेचकर दूसरे पायदान पर रही। दोस्तों यह सिस्टम इस तरह से काम करेगा जिसे हमने बताया है। दोस्तों आपको यह सिस्टम कैसा लगा है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और दोस्तों आपको यह हेलमेट वाला जो सिस्टम है यह कैसा लगा यह ज़रूर हमें कमेंट में बताएं, क्योंकि दोस्तों मुझे तो यह सिस्टम बहुत ही अच्छा लगा। क्योंकि दोस्तों इस सिस्टम से हमारी सुरक्षा और भी अच्छी हो जाएगी, क्योंकि हम बिना हेलमेट के बाइक नहीं चला पाएंगे और दोस्तों बिना हेलमेट के अगर हम स्कूटर नहीं चलाएंगे तभी हम सुरक्षित रहेंगे। दोस्तों हमारी सुरक्षा के लिए ही यह सिस्टम बनाया गया है। दोस्तों इस सिस्टम के लिए वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। दोस्तों इसी के साथ अब हम वीडियो को करते हैं एंड और आपको मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसी ही रोचक जानकारी के साथ।